फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पिंटू एजे क्रैकर्स पर। आज हम पैरेट बम और बुलेट बम का एक्सपेरिमेंट करेंगे इन डिब्बों के साथ। देखते क्या होता है इनके साथ। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम स्टार्ट करते हैं पैरेट बम से और देखते हैं डिब्बे का क्या होता है। स्टार्ट भाई। कागज होंगे थोड़ा। गोलू गोली 2 मिनट जा। हाँ गोलू बुला जा जा रोक थोड़ा आगे कर ले भाई। कर दो भाई, जल्दी फोड़ो, जल्दी बम्मू। ये देखिए कितना जोर का उछला। देखिए डब्बा कितनी ऊपर उड़ गया और क्या हाल हुआ इस डिब्बे का। अब दूसरा बुलेट बम देखते हैं इस पे इसका क्या असर पड़ता है। अब देखते हैं बुलेट बम से क्या होता है इस डिब्बे का। रोक ले। चल स्टार्ट। पैरेट बम से स्टार्ट करते दोबारा। आप देखते हैं डिब्बा कितना ऊपर उठता है। ओए कितना ऊंचा वाह। ये देख लो, ये देखना, ये डब्बा कहाँ से आया है। ऊपर से इतनी नीचे आकर गिरा है। क्या हो गया इस डब्बे का।